अरे मम्मी ये बड़ा पाव टूट क्यों नहीं रहा? ये तो बड़ा टाइट है। चलो एक काम करती हूँ। अच्छा बेटा इसको ऐसे नहीं ऐसे खाना है। अच्छा चलो ठीक है बेटा मैं ऐसे खाता हूँ। ये अरे ये क्या, मैंने तो काट दिया। चलो मैं भी काट देती हूँ, कोई बात नहीं। अब थोड़ा कॉफी बना लेती हूँ, कॉफी के साथ खाने में बहुत मजा आएगा। अरे मैंने तो कॉफी के अंदर बड़ा पाव डाल दिया। दोस्तों जब तक बड़ा पाव ये खा रहे हैं, आपका फेवरेट फूड कौन सा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ये लो मैंने भी इसमें दूध डाल दिया, अब बहुत मजा आएगा खाने में। यम्मी यम्मी, कितना टेस्टी है। ऐसा बड़ा पाव मैंने कभी नहीं खाया। वाओ।